सुबह सुबह कार में शीत लगने के कारण थोड़ा कार गीला हो गया था, तो मैं सोचा सुखाने बहाने घूमना हो जाएगा। और मैं इधर आया डैम थोड़ा देखने के लिए, घूमते घूमते अच्छा लगा, सुबह सुबह ठंडा ठंडा मौसम। उसके बाद हम यहाँ से निकलते हैं वापस कुछ नए जगह घूमने। उसके बाद मैं निकल पड़ा इधर से कुछ नया जगह एक्सप्लोर करने, और कुछ नए जगह घूम के उसके बाद फिर हम वापस चले गए घर। फिर हम आए डी मार्ट में कुछ सामान लिया, बहुत बड़ा बिल बन गया भाई। शॉपिंग करके हम लोग अभी घर जा रहे हैं। डी मार्ट में सामान लिए, लगभग 13,500 का बिल बना डी मार्ट में। अभी भी बचाइए शॉपिंग, देखते हैं और कितना खरीदारी जाता है बिल आज का। 4 घंटे की शॉपिंग के बाद हम आ गए घर। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दो।